Hey everyone, this question is related with the biotechnology section of biology, and in this question we are asked to find out an incorrect statement, a wrong statement with regard to the restriction enzymes. Let's go through the options one by one. The first option says sticky ends can be joined by using DNA ligases. So this option itself is incorrect. Why? Because DNA ligases, they joins the fragment. It is correct that they join the two DNA fragments. It joins two DNA segments. This statement मतलब ये डीएनए फ्रेगमेंट्स को ज्वाइन करते हैं, बट वो वाले डीएनए फ्रेगमेंट्स को ज्वाइन करते हैं जिनके पास स्टिकी एंड्स नहीं होते हैं। मतलब अगर स्टिकी एंड्स हैं तो डीएनए लाइगेस की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, स्टिकी एंड्स नहीं होना चाहिए तब हम डीएनए लाइगेसेस यूज करते हैं। अभी हम देखते हैं कि स्टिकी एंड्स होते क्या हैं। तो स्टिकी एंड्स आर द फ्री और द हैंगिंग एंड्स। स्टिकी एंड्स दीज आर द फ्री और हैंगिंग These are the free or hanging and unpaired free hanging and unpaired nitrogenous bases which can pair with the complementary nitrogenous base on the another DNA segment. ठीक है, क्या होता है देखो। फॉर एग्जाम्पल देखो क्या होता है, लेट्स टेक एग्जाम्पल आई एक्सप्लेन। सी दिस इज अ डीएनए सेगमेंट एंड लेट्स मार्क द 5' एंड 3' और द 5' एंड 3' एंड्स। सपोजिटली कोई एंजाइम है जो डीएनए के हाइड्रोजन बॉन्ड्स को कट करेगा। फॉर एग्जाम्पल एन एंजाइम इको आर वन, दिस इज अ रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंड दिस रिकॉग्नाइजेस अ पर्टिकुलर सिक्वेंस, अ पर्टिकुलर बेस सिक्वेंस व्हिच इज नोन एज GATP-C। ठीक है, तो जब इसको ये सीक्वेंस मिलेगा तो डीएनए को ये उस जगह से कट कर सकता है। नाउ सपोज हियर इज द सीक्वेंस GATTC। नाउ दिस इको आर वन विल मेक कट्स ओवर द डी इन बिटवीन द डीएनए सेगमेंट लाइक दिस। ठीक है, सिमिलरली ऑन द अपोजिट एंड ऑल्सो। ठीक है, ये इस तरह से कट करता है एंड दिस कट्स The hydrogen bonds as well as hydrogen bonds from here, from this side it cuts the hydrogen bond from here and the phosphodiester bonds from here. Now we can see the free or the hanging nitrogen. मतलब जब ये ऐसे दिखेगा, this is how it's gonna look. And now we can see over here the free, free that we talked about the द फ्री और द हैंगिंग नाइट्रोजनस बेसिस। यहाँ पे जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स है वो ब्रोकन है एंड नाउ इट कैन बी इजिली बॉन्डेड टू द अदर पेयर ऑफ द डीएनए सेगमेंट। जो दूसरा डीएनए जो दूसरा कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड इसको डीएनए का मिलेगा वो डायरेक्टली हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू बॉन्ड हो जाएगा और इसको डीएनए लाइगेस की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दैट्स वॉट वी सेड कि जो डीएनए होता है, so as we have seen that the DNA ligase here is not required when the sticking ends are present in the DNA molecule, so hence our first option would be incorrect. Now let's move to the second option. The second option says each restriction enzyme functions by inspecting the length of a DNA sequence. So what happens is हर अपने एक restriction enzyme का एक particular recognition sequence और recognition site होती है। This recognition sequence is basically a 4 to 8 nucleotide sequence. ठीक है, एक 4 से 8 nucleotides present होते हैं। 4 to 8 nucleotides are present in that particular recognition sequence. और ये जो recognition sequence होती है, ये हर एक restriction enzyme की अपनी अपनी अलग अलग होती है। Okay? So in this way, our second option would be correct. क्योंकि हर restriction enzyme एक particular recognition sequence को recognize करता है और उसके बाद within the DNA cut लगाता है। ठीक है? So next option is they cut the strand of the DNA at the palindromic sites. They cut the strand of the DNA at the palindromic sites. So palindromic sites क्या होती है? So for example, अभी मैंने previously in the discussion we discussed that ECO R1 makes cut recognize the site GATTC. So basically what happens is when we read that particular DNA sequence or that particular nucleotide base sequence, say here for example the sequence was GATTC. From 5' to 3' end. Now, if we read,
इफ वी रीड द सीक्वेंस इन द अपोजिट स्टैंड इन द कॉम्प्लीमेंट्री स्टैंड फ्रॉम 5 डैश टू 3 डैश एंड अगेन वी विल गेट जी ए टी टी सी. सो योर अंडरस्टैंडिंग, जब हम 5 डैश टू 3 डैश एंड से पढ़ेंगे एक एक डीएनए पे और कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए पे, तो दोनों जगह हम लोग सेम सीक्वेंस पढ़ने में आ रहा है. सो दिस इज वॉट इज कॉल्ड एज पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस. दिस इज द पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस. सो नाउ इफ यू लुक एट आवर ऑप्शन व्हिच सेज द कट द स्ट्रैंड ऑफ द डीएनए एट पैलिंड्रोमिक साइट्स एंड देयरफॉर दिस इज द करेक्ट स्टेटमेंट. द लास्ट स्टेटमेंट वी हैव इज दे आर यूजफुल इन जेनेटिक इंजीनियरिंग. सो जब ये कट्स लगाते हैं, दीज डीएनए सीक्वेंसेस आर फर्दर यूज फॉर जेनेटिक इंजीनियरिंग. ये जो डीएनए सीक्वेंसेस हैं, ये जब कट लगाते हैं, सॉरी जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेसेस हैं, ये जब कट लगाते हैं तो जो डीएनए है दैट डीएनए जो प्लाज्मिड्स होते हैं बैक्टीरिया में, दीज प्लाज्मिड्स व्हेन द रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेसेस कट्स दिस प्लाज्मिड, दीज प्लाज्मिड्स आर फर्दर यूज्ड इन द प्रोसेस ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग. इसको जेनेटिक इंजीनियरिंग में यूज किया जाता है एंड दिस इज कॉल्ड एज आर डीएनए टेक्नोलॉजी. एक नया रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया जाता है यूजिंग genetic engineering which is called as rdna technology. So I hope that this information was useful and we have our correct answer, which is the first option, which says which is a wrong statement with respect to restriction enzymes and which says sticky ends can be joined by using dna ligase. I hope you understood. Thank you.